ये मॉर्निंग के हालात हैं यहाँ पर, कैसे लेयर, ये देखें कार के ऊपर, ये देखें डोर्स के ऊपर। अब मैं डोर ओपन करूँगी, ये ओपन ही नहीं हो रहा। ये देखें मिरर कैसा हुआ है, लेयर पानी की। It's all mirror, just little bit worked। और ये देखेंगे पूरी कार जो है कवर हुई हुई है, लाइक इस तरह से पानी से। और अब ये